हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे खाने के लिए। यदि आप इनका सेवन इन सर्दियों में करते हैं तो सर्दियों में आप बीमार नहीं होंगे और आप हेल्दी और बहुत स्वस्थ बने रहेंगे। दोस्तों, ठंडी शुरू होते ही सर्दी, जुकाम, खांसी, नाक बहना और बुखार जैसी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। मौसम के बदलने का असर सबसे ज़्यादा छोटे बच्चों और बुजुर्गों पर पड़ता है। इस मौसम में होने वाली कॉमन बीमारियों से बचने के लिए और सर्दी के मौसम में भी फिट और हेल्दी रहने के लिए आपको कुछ चीज़ों का नियमित सेवन करना चाहिए। खाने पीने के मामले में सर्दियों का जो मौसम है सबसे अच्छा मौसम माना जाता है, क्योंकि इस दौरान तमाम ऐसी चीज़ें उपलब्ध होती हैं जो शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं। उन्हीं में से एक है आंवला। दोस्तों, विटामिन सी से भरपूर आंवला हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है। आंवले में कई ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो सर्दियों में बेहद फायदेमंद होते हैं। इसमें मौजूद विटामिन सी शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट शरीर में मौजूद हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हैं और इसके सेवन से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है और एनीमिया जैसी बीमारी से बचाव होता है। इसलिए हर रोज़ 2 आंवले खाने से आप बिल्कुल स्वस्थ बने रहेंगे। इसके अलावा पालक भी एक बहुत अच्छा सब्जी है जो हमें हेल्दी बनाए रखने में काफ़ी मददगार है। दोस्तों, हरी पत्तेदार सब्जियों में पालक सबसे बेस्ट है। इसमें प्रोटीन, विटामिन, आयरन के अलावा और भी बहुत से ऐसे तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। सब्जियों के साथ पालक का सूप पीने से शरीर में पानी की कमी पूर्ति होती है और पालक को आप सब्जी के रूप में भी खा सकते हैं। पालक पोषक तत्वों से भरपूर होता है, इसलिए ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। इसलिए सर्दियों में पालक का भी सेवन करते रहना चाहिए। इसके अलावा गाजर। दोस्तों, गाजर में भरपूर मात्रा में विटामिन और मिनरल्स होते हैं। इसमें विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी, कैल्शियम और पैक्टिन फाइबर होता है जो सर्दियों में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ने नहीं देता। रोज़ाना गाजर का जूस पीने से सर्दी और जुकाम से रक्षा होती है। गाजर का जूस शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाता है, जिससे आप इस मौसम में बैक्टीरिया और वायरस से बचे रहते हैं। दोस्तों, सिंगाड़ा भी सर्दियों का सबसे उत्तम फल है। सिंगाड़े में साइट्रिक एसिड, एमिलोज, कार्बोहाइड्रेट, टैनिन, बीटा एमिलेज, प्रोटीन, फैट, निकोटेनिक एसिड, रिबोफ्लेविन, थाइमाइन, विटामिन ए, विटामिन सी, मैग्नीज और फास्फोराइलेज आदि भरपूर मात्रा में होते हैं। ये सर्दियों में खाए जाने वाला एक सबसे उत्तम और सबसे अच्छा फल है। दोस्तों, इसके अलावा चुकंदर जो शरीर में खून बढ़ाता है। चुकंदर शरीर में खून बढ़ाता है। लौह तत्व के अलावा चुकंदर में कई विटामिन्स भी भरपूर मात्रा में होते हैं। इसके नियमित सेवन से शरीर में विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन बी1, बी2, बी6 और विटामिन सी की कमी पूरी हो जाती है। साथ ही इसमें सोडियम, पोटेशियम, फास्फोरस, क्लोरीन, आयोडीन और आयरन भी भरपूर मात्रा में होते हैं। दोस्तों, ये वो चीज़ें हैं जिनका हम सेवन यदि सर्दियों में करते रहें तो हम सर्दियों में बीमार नहीं होंगे और हेल्दी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। इसके अलावा भी सर्दियों के मौसम के अलावा भी यदि हम इन चीज़ों का सेवन अपनी डाइट में शामिल करते रहें, इनका सेवन करते रहें, तो दोस्तों हम पूरे साल ही कभी बीमार नहीं होंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।